हेलो हाय नमस्कार दर्शक बंधु गुड मॉर्निंग समस्त को ऑल ऑफ यू। आज सकाळ 5टा 5:30 होती आम बाहर के पलै आस गोटे जगह जीवु गोटे नुआ जगह जावाई मो सांग सहित गोटे बाहर के आसचु। तो चलतु आज कहबिनी थंबनेल देखिक तो आप जापारे को पाक जाऊँ। मु भी आज से जगह को फास्ट टाइम जाऊँगी। भुवनेश्वर उपर अच्छी से जगहटी माने खोर्धा पाखे अच्छी जगहटी कितु एत फेमस है से जगह गोटे झील टाइप अच्छी से जगहटा। चलते से जगह को जीवा केमती कौन रोचे जर्नी फुल वीडियो आपको देखा। चलते वीडियो स्टार्ट करवा निज फ्रेंड्स और फैमिली सहित सेयार तो करदे आप जानते। चलते वीडियो को स्टार्ट करिए। सो फाइनाली बहुत माने कष्ट रास्ता पर आसिक जगार पहुँची पार्लु। तो ये जना पड़ी कहीं प्रोहिबिटेड अच्छे एरिया देखु पछपट लोकेशन बहुत मस्त अच्छी पूरा पछपट। चलते भितर को जावा केमती कौन हो पूरा देखा पूरा मत बहुत भल लगुच जगह भितर जा। चलते तलू पूरा झीलटा देखी पारे पहाड़ अच्छी दीटा कटा हो बोधे माइनिंग सब कटाकटी हो मझे पानीटा अच्छी यहाँ देखिपे पानी जगहटा अच्छी मझे। चलते भितर को जावा। सो आसिक पूरा तले आसिक पहुँचलु पानी पूरा पाखे देखी पारे। चल हाँ केमती लगुच जगह मस्त लगुच ना भुवनेश्वर एठी जाय जति बाट लागलानी ताटू बेसी टाइम एठी भितर भितर खोजियाटा लागला बट वर्थ इट। फाइनली आसिक पहुँचला पर लगुच जे हाँ भल जगह गोटे आसिक पहुँचलु। मुझे भाभी नी एत भल जगह थी बोधे पिकनिक स्पॉट तो कह जापर कारण प्रोहिबिटेड एरिया जेहेतु आसिक एंजॉय करें किंतु देखिकी कारण जगह प्रोहिबिटेड अच्छी गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा तरफ लैंडिंग सेफली कर दरकार। तो जगह मत जी लगुच आप वीडियो माध्यम देखिए उपभोग करूँ कारण जगह प्रोहिबिटेड अच्छी। फास्ट ऑफ ऑल जगह को आसिक निजर माने फ्री टाइम उपभोग करिया संभव नुहे सब टाइम रे कारण ये पाखे काम फाम भी चली ना। तो से भितर को छाड़ू ना पाखे अच्छे आम जो इंडस्ट्रियल एरिया सब अच्छी से छाड़ू ना भितर को। तो जगह तो मस्त लगुच देखा जो केमती कौन हो पूरा वीडियो भल लगुथ मत लगुच कि भितर को आसपारे से मो मन दुख टे लगुच आपको जगह देखे भी आप भितर को आसपारे। चलते आउ तौक को जा देखिए पानी फानी केमती कौन अच्छे।
फाइनाली आम भाई को पचारे केमती कौन लगुच जगह जगह केमती लगुच जगह बढ़िया है बहुत बेसी दूर भी ना भुवनेश्वर आराम से आसिकी गोटे टाइम रे बुलिकी पळै आसी पारे बट हाँ से प्रिकसन रे आसीबा कि किछि इंसिडेंट न हो इंसिडेंट भी है रिसेंटली पानी पाक बेसी जीवेनि पानी गुड़ा बहुत माने गहरिया जना पड़ी गहरिया गंड गंड टाइप रो अच्छी जगह तो आसते बुलाबुली करके जीवे सो फाइनाली आम बुलाबुली सरीगला जगह देखिपे बहुत भल लगुच जगह चलतु वीडियो को ये वाइंड अप करवा जदि आपको जगहटा भल लगुच आसिकी बुलाबुली करके जातु किंतु एति पिकनिक फिकनिक करें जगह बहुत माने कॉम्प्लिकेटेड जगह अच्छी प्रोहिबिटेड अच्छी गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा द्वारा तो आसिक बुलाबुली आराम से करके जिबे किंतु बेसी उत्पात करेंगे जगार मो यंगस्टर जी अच्छा समस्त को एति अनुरोध आसिक बुलाबुली करूँ आ वीडियो को जब भल लगुच निज फ्रेंड्स और फैमिली सहित शेयर करूँ चैनल को नुआ आसला सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन दबाई देवे रोचे जय जगन्नाथ पुणी देखा गोटे नुआ वीडियो बाय बाय।